अरे अनबॉक्सिंग iPhone 11। फ्लिपकार्ट वाला बहुत अच्छे से हम लोग अपने तरीके से खोलते हैं। फाइनली iPhone 11 बिल आया वाइट कलर। नहीं दिया लेकिन इसको साइड में रखते हैं। पहले बॉक्स में देखते हैं क्या क्या दिया है। OTG केबल मात्र, ईयरफोन भी नहीं है। चलिए ऑन करते हैं आप।